दोस्तों देख लीजिए, HMB नेट्स के शॉप पर आ चुके हैं। मुंबई के सबसे बड़े फिशिंग रॉड और फिशिंग रील के एक्सेसरीज़ के डीलर हैं। देख लीजिए, इम्पोर्टेड और इंडियन आपको फिशिंग रॉड्स मिल जाएंगे। इनकी बहुत ही बड़ी दुकान है, मुंबई मस्जिद बंदर की काथा बाज़ार में शॉप है। आपने यूट्यूब पर बहुत देखा होगा, इनका रमज़ान का ऑफ़र भी चल रहा है। ये सब फिशिंग रील्स है। ये इम्पोर्टर है चाइना से। देख लीजिए, इनका माल ऑल ओवर इंडिया जाता है। देख लीजिए, साकिब भाई का आपने वीडियो देखा होगा। आज हम आए हैं मुंबई बनाने जाल के 2 वीडियो।